Mr. Shyam, please pick up the phone. Mr. Shyam, I love you. Pick up the phone. Mr. Shyam, श्याम जी, कृपया फोन उठाओ, आपके किसी दोस्त का फोन आया है। श्याम जी, कृपया फोन उठाओ, आपके किसी दोस्त। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? बढ़िया, सब मज़े में ना। तो मैं आपका दोस्त कुणाल और आज मैं आपको बताने वाला हूं आपके नाम की रिंगटोन। तो अगर आपका नाम श्याम जी है तो इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखते रहिए। अगर आपका नाम कुछ और है तो भी इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि मैं आज आपको ऐसी बेहतरीन रिंगटोन बताऊंगा 100, 200, 500 जो आप अपने नाम की लगा सकते हैं अपने मोबाइल में। वो काफ़ी अच्छी होंगी। तो अगर आपका नाम ये है, ठीक है, तो उसके लिए अगर आप चाहते हैं अपने नाम की रिंगटोन को बनाना अपने मोबाइल में या डाउनलोड करना, तो उसके लिए सबसे पहले आप एक काम कर लीजिए। ये यहाँ पर ऊपर एक अंगूठे का निशान है, इसको एक बार देख लेना। ये नीला होना चाहिए। उसके बाद में नीचे आपको दिख रहा होगा सब्सक्राइब। तो अगर ये लाल है तो इसको सफ़ेद कर लेना। अगर सफ़ेद है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये सफ़ेद ही रहना चाहिए। लाल है तो इसको दोबारा से सफ़ेद कर लेना। उसके बगल में ये घंटी दिख रही ना, इसको एक बार टच करके ऊपर आल पर टच कर देना, ठीक है। इतना करने के बाद में चलिए अभी मैं बताता हूँ कि आपको रिंगटोन डाउनलोड कैसे करना है। तो सबसे पहले आप लोग क्रोम में चले जाइए। मैं क्रोम का यूज करता हूं क्योंकि इसमें कोई वायरस नहीं आता है। तो यहाँ पर जाने के बाद में आपको सर्च कर देना है FDMR, केवल FDMR आपको सर्च कर देना है। इसमें FDMR में जाने के बाद में आपको यहाँ पर आ जाएंगे, इस तरह से कुछ वेबसाइट खुल जाएगी। वेबसाइट में आने के बाद में आपको क्या करना है, अपनी रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए तो यहाँ पर ये ऑप्शन दिख रहा है ग्रीन कलर में, ठीक है। तो इसमें आपको अपना नाम डाल देना, आपका जो भी नाम है, जैसे राहुल है, ठीक है, या आपका नाम कुछ दिनेश है, अनिल है, अरविंद है, कुछ भी नाम है ना आपका, तो उस प्रकार से रिंगटोन को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले अभी मैं बताता हूँ कि राहुल जैसे आपका नाम है तो आप इसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपका जो भी नाम हो वो डाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं राहुल नाम से बता दे रहा हूँ, बाकी आप इसमें जो भी आपका नाम है ना वो डाल के देख सकते हैं। तो मैंने राहुल डाल दिया और सर्च कर दिया, ठीक है। जैसे ही सर्च कर दिया तो यहाँ पर कितनी सारी रिंगटोन यहाँ पर देखने को आपको मिल जाती हैं। तो इसी प्रकार से अब मैं एक नाम की और बता दे रहा हूँ। जैसे आपका नाम गौतम है तो आप गौतम डाल दीजिए और सर्च कर दीजिए। तो यहाँ पर गौतम नाम की कई सारी रिंगटोन आ गई। तो इवन आपकी जो भी नाम हो उस नाम से रिंगटोन आपको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अब बताता हूँ आपको रिंगटोन डाउनलोड कैसे करना है। तो ठीक है, एक रिंगटोन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में ये नीचे कहीं पे क्लिक नहीं करना, नीचे ऑप्शन आ जाएगा ये इस तरह से डाउनलोड का। तो इस पर एक बार क्लिक कर देना। ये रिंगटोन इस तरह से ये रिंगटोन बजने लगेगी, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, बगल में 3 डॉट दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करके आपको डाउनलोड कर देना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही करेंगे तो आपकी ये रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी और आप इसको प्ले करके देख सकते हैं, ठीक है। आप भी अपने नाम की इसी तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, आपका जो भी नाम हो, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही हमसे जुड़े रहें, अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें, खुश रहें, मस्त रहें और गुड बाय।